तो दोस्तों आज मैं अपनी स्प्लेंडर को उठाकर निकल जाता हूँ मार्केट के लिए। गाड़ी के टायर में पंचर हो गया था, हमको लेना है न्यू ट्रैक्टर। फिर मैं अपनी मॉडिफाई थार को उठा के निकल जाता हूँ मार्केट के लिए, क्योंकि हमने पहले ही अपना ट्रैक्टर बुक कर दिया था जॉन डियर 5050D। फिर अपन पहुंच जाते हैं ट्रैक्टर के शोरूम पर, अपनी थार को रखकर ट्रैक्टर को देखने लग जाते हैं कैसी क्या कंडीशन है, और ट्रैक्टर को ले जाएंगे हम पिकअप चेक करने। देखना आप कैसा पिकअप। और गाइस हम पिकअप चेक करते हैं तो ट्रैक्टर में तो कुछ भी पिकअप नहीं है, हमको टर्बो लगवानी पड़ेगी। फिर हम आ जाते हैं मैकेनिक के पास ट्रैक्टर में टर्बो और मॉडिफाई करवाने। और मोस्टर टायर तो पहले ही बुक कर दिए थे जो कि आज लग जाएंगे। देखना आप कैसा लुक निकल के आएगा ट्रैक्टर का। और ट्रैक्टर मॉडिफाई होता है इतने आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और देख लो ट्रैक्टर का लुक कैसा निकल के आया, ये देख लो जॉन डियर। और अब हम करेंगे ट्रैक्टर से स्टंट, आप देखना कैसा स्टंट है, कमेंट में बताना।